हेलो हाय नमस्ते। तो चलिए आज हम बनाते हैं पोटैटो स्नैक, जिसके लिए मैंने लिए हैं बॉइल्ड पोटैटोज़। उनको अच्छे से मैश करने के बाद उसमें मैंने डाला है सॉल्ट, रेड चिली पाउडर, रोस्टेड क्यूमिन पाउडर, ग्रीन चिली और फ्रेश कोरिएंडर। और बाइंडिंग के लिए मैंने डाला है कॉर्नफ्लावर और ब्रेड क्रम्स। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद डो जैसा रेडी कर लेंगे। उसमें से थोड़ा सा पोर्शन लेके आप अपना मनचाहा कोई भी शेप दे सकते हैं। यहाँ पे मैंने स्क्वायर जैसा शेप देने के बाद फोक से कुछ इस तरह से डिज़ाइन कर ली है और ऐसे मैंने सारे स्नैक रेडी कर लिए हैं। इन सारे स्नैक को मैंने मीडियम हॉट ऑयल में डीप फ्राई कर लिए हैं जब तक कि ऊपर से गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी ना हो जाए। उसके बाद आप इसे टिश्यू पे निकाल लीजिए। इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए आप अपनी फेवरेट चटनी के साथ या तो फिर केचप के साथ। बच्चों को भी ये स्नैक बहुत पसंद आता है। एज ए स्टार्टर भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। तो बनाइए और इन्जॉय।